ये जो इरिगेशन इंटेलिजेंस का सॉफ्टवेयर है, ये दो मुख्य समस्याएं किसानों की हैं उनके उनका समाधान के लिए है। पहली समस्या है कि कितना पानी लगाएं, और दूसरी समस्या है कब पानी लगाएं। इन दो समस्याओं का समाधान किसान के पास आज तक नहीं था। कैन आई रिपीट इट इन इंग्लिश? इट इज़ टू एड्रेस द टू बेसिक इरिगेशन रिलेटेड प्रॉब्लम्स टू द फार्मर्स। नंबर वन, हाउ मच टू इरीगेट, एंड नंबर टू, वेन टू इरीगेट। एंड देयर वॉज नो साइंटिफिक मेथड अवेलेबल विद द फार्मर टू एड्रेस दीज टू की इशूज। एंड दिस इरीगेशन इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर विच इज़ इन द फॉर्म ऑफ एप will help farmer to address these two key issues, when to irrigate and how much to irrigate. How does it work? It works on basis on the three basic things. Number one, remote sensing, which is a satellite technology. Number two is a KC table, which is a plant water requirement at different growth stages. And number three is a hyperlocal weather forecast. Merging these three things together, and we have developed an artificial intelligence which gives you a right amount of water at the right time for the next 1 week, and this will come week on week basis. This is ye kisan ke jo pata hai wo uska gut feel ke upar pata hai. Kisan ko ye nahi pata ki agle 6 din mein barish kitne hone wali hai. Kisan ko ye nahi pata ki agle ek hafte mein dhoop kitni nikalne wali hai. Kisan ko ye nahi pata ki evapotranspiration se loss kitna hone wala hai. Hum kisan ko ye bata rahe hain ki agar aap is app ka istemal karenge ya is irrigation software ka istemal karenge तो आप अपनी बिजली बचा सकते हैं, आप डीजल बचा सकते हैं, आप अपनी लेबर बचा सकते हैं, और उसके बाद भी आप अपनी ईल्ड ज़्यादा ले सकते हैं पानी की बचत करते हुए भी। किसान को क्या पता होता है कि हाँ मेरे को खेत में पानी लगाना है, पानी लगा दिया, लेकिन कई बार क्या होता है कि पानी लगाने के 2 दिन बाद बारिश हो गई तो उस पानी लगाने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ। कई बार उसने पानी नहीं लगाया कि नहीं लगाना, लेकिन उसको ये नहीं पता कि अगले 4 दिन के अंदर या 5 दिन के अंदर ऑल ऑफ सडन हाई टेम्परेचर होने वाला है, हाई लेस ह्यूमिडिटी होने वाली है, वाटर रिक्वायरमेंट बढ़ने वाली है। सो इन सब चीज़ों को देखते हुए फार्मर के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है, और हमारा 2 साल का एक्सपीरियंस ये कहता है जो हमने डिफरेंट ट्रायल्स लगाए हैं कि फार्मर्स को उसमें एक तो पैसे की बचत हुई है और दूसरी ईल्ड की बढ़ोतरी भी हुई है, विच इज़ अ मोर इनकम टू ए फार्मर। अगर किसान व्हाट्सएप इस्तेमाल करना जानता है तो नहीं, सारे किसान व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं। हाँ, आज की तारीख में हिंदुस्तान में करीब 90 करोड़ से ऊपर मोबाइल फ़ोन है, और उसमें से करीब 60 या 70 करोड़ से ऊपर स्मार्टफोन्स हैं। तो किसी भी आदमी के पास स्मार्टफोन है, अगर वो व्हाट्सएप मैसेजिंग कर रहा है या मैसेजिंग भी कर रहा है, तो इस ऐप का इस्तेमाल कर सकता है। Yaakov Finkelstein, Consul General of Israel in Mumbai. Israelis invented irrigation system some 6 decades ago, and ever since we are working to make them more and more sophisticated and developed. We reach a stage today when we have smart irrigation systems which are tailor-made to the needs of the farmers. And in a country like India, where over 60 crore people are depending on agriculture, and we are having the challenge of water, irrigation systems are not less than a revolution, because it can literally help you get more crop per drop. You're saving water, you're having fertilizer systems, everything through the irrigation system, and you are getting better crop per drop. So we are very proud that Israel is cooperating with India also in this important field of water saving and developing its agriculture. Revulis irrigation Israel aur India mein main director hoon, Sudhir Mehta. Revulis ka Latin mein meaning hai stream, aur jo mana hai wo bolte hain jaisa mana from heaven, to iska matlab jaisa koi special fruit ho wo uske liye hai. To हमारी कंपनी का मतलब बेसिकली वाटर से कनेक्टेड है, और रिवलिस जो है वो दुनिया की अग्रणीय ड्रिप इरिगेशन कंपनी है, वन ऑफ द लीडिंग ड्रिप इरिगेशन कंपनीज इन द वर्ल्ड, और माना अब इसकी सब्सिडरी है. और माना से आइडिया ये है कि हम फार्मर्स तक जो प्रोडक्टिविटी है उसको, फार्म प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकें और पानी की खपत को कम कर सकें. अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी है,
पर हम फेज वाइज जैसा करना चाहते हैं, तो आज हम 8 क्रॉप्स के लिए ये ऑफर कर रहे हैं, आगे क्रॉप्स को भी बढ़ाएंगे। और हमारा टारगेट ये है कि 1 मिलियन हेक्टर्स हम अगले 3 साल में कवर करें। ये जो डेटा आता है ये 2 सर्विसेज से अलग अलग आता है, और एवरी 25 किलोमीटर जो लोकल 25 किलोमीटर का लोकल एरिया है उसके हिसाब से हाइपर लोकल वेदर डेटा आता है, तो उसके हिसाब से अडाप्ट किया जाता है। तो इसके लिए और जो सैटेलाइट टेक्नोलॉजी है वो 2 सैटेलाइट से आती है, और वो भी इस हिसाब से आती है कि इंडिया में जो छोटे फील्ड्स हैं जैसा 1 एकड़ का है, 2 एकड़ का फार्म है, उसको भी प्रॉपरली आपने जैसे देखा होगा एक्चुअली देखा जा सकता है। हमारी टीम किसानों को जाके समझाती है, और ये ऐप बहुत सिंपल है, ये इस हिसाब से डिज़ाइन किया गया है कि जिसको टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा ज्ञान नहीं हो वो भी ऐप को यूज़ कर सकता है। और आज ऐसे आप देखेंगे तो किसान ज़्यादा एजुकेटेड होता जा रहा है, जो नए किसान हैं उनको फ़ोन चलाना आता है, स्मार्टफोन आता है, तो जैसे भी कोई व्हाट्सएप यूज़ कर सकता है तो ये ऐप भी यूज़ कर सकता है।